सबसे पहले ये साउंड इफेक्ट सुनो, उसके बाद ये सुनो। इस प्रकार से अगर आप लोग भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो, कॉमेडी वीडियो बनाते हो या कोई भी वीडियो बनाते हो, तो मैं बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूं कि भाई कहां से आप लोग नो कॉपीराइट फ्री, बिल्कुल फ्री में साउंड इफेक्ट डाउनलोड करोगे बिल्कुल इजी तरीके से, और आप लोग अपने वीडियो में यूज करोगे। कभी भी आप लोगों को कॉपीराइट का क्लेम नहीं मिलेगा और उसके साथ साथ मोनेटाइजेशन में भी कभी भी दिक्कत नहीं होगी। तो आप लोगों को किस प्रकार से डाउनलोड करना है, कैसे यूज करना है, सब कुछ मैं बिल्कुल डिटेल में बताने वाला हूं। तो आप लोगों को साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए आपको सिंपली क्रोम ब्राउजर में आ जाना है और यहाँ पर आप लोगों को ब्राउजर में टाइप करना है माई इंस्टेंट। सिंपली जो फर्स्ट वाली वेबसाइट आ रही है इसी पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखो जितने भी साउंड इफेक्ट भाई आ गए ना, बिल्कुल नो कॉपीराइट फ्री है, बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है भाई, कॉपीराइट कभी भी नहीं आने वाला है। जैसे यहाँ पर देखो मैं यूज करके आप कॉपीराइट नहीं आएगा। ये देखो तो मैं यहाँ पर ये वाला यूज करके आप लोगों को डाउनलोड करके दिखाने वाला हूँ। सिंपली क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना, उसके बाद डाउनलोड करने है। जैसे यहाँ पर डाउनलोड कर दोगे भाई, यहाँ पर देखो हमारा डाउनलोड हो चुका है। अब इसको किस प्रकार से यूज करें मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आप जो भी जिससे वीडियो एडिट करते हो, मैं वीएन से एडिट करता हूँ तो सिंपली वीएन पर आ जाता हूँ। उसके बाद मैं एक यहाँ पर कोई भी वीडियो ले लिया, उसके बाद सिंपली यहाँ पर क्या करना है कि ऑडियो पर क्लिक कर देना है, उसके बाद इफेक्ट पर क्लिक कर देना है, उसके बाद माई साउंड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद देखो यहाँ पर साउंड आ जाता है, देखो ये वाला। उसके बाद यूज पर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे यूज पर क्लिक कर दोगे, देखो अब यहाँ पर यूज हो चुका है, देखो करा है, देखो यहाँ पर कोई भी आप क्लिक करो जैसे ही आप देखो यूज हो गया। आप इसी प्रकार से आपको देख लेना है कि मुझे साउंड इफेक्ट कहाँ और कैसे यूज करना है। इसी प्रकार से आप लोग बिल्कुल फ्री, बिल्कुल नो कॉपीराइट, आप लोग यहाँ से साउंड इफेक्ट डाउनलोड करके भाई यूज कर सकते हो। कभी भी कॉपीराइट ये समझ लो नहीं आने वाला है भाई। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को एक लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो। अगर आप लोग फेसबुक पर देख रहे हो तो चैनल को फॉलो करना ना भूलना, क्योंकि इसी प्रकार से नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं किसी अगली वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय।